ऐसा लगा यहाँ पे कोई है। ये बोलती है नहीं भाभी, यहाँ कोई नहीं है। बोलती है ठीक है, हम लोग कुछ देर के लिए बाहर जा रहे हैं, तब तक तुम घर का ख्याल रखना। बोलती है ठीक है भाभी। ये लोग चले जाते हैं। ये बोलता है बाबू तुम जिस काम के लिए आए हो वो काम जल्दी से कर लेते हैं। ये लोग अपना काम चालू करने लगते हैं। इधर ये बोलती है मुझे माही पर कुछ शक है। ये बोलता है मेरी बहन ऐसा कुछ नहीं कर सकती, मुझे विश्वास है। बोलता है ये सब छोड़ो, मैं अपना पर्स तो घर पर ही भूल गया हूँ, वहाँ सामान कैसे खरीदेंगे। ये लोग फिर वापस घर आने लगते हैं। ये लोग अंदर बात कर रहे होते हैं। अब आगे जो हुआ देखने से पहले, बेटा तूने मुझे इग्नोर किया तो तेरे घर में हमेशा लड़ाई झगड़ा होता रहेगा, और अगर तूने मेरी वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब किया तो तेरा घर हमेशा धन दौलत से भरा। फिर इसके भैया और भाभी आ जाते हैं और इसे रंगे हाथों पकड़ लेते हैं।